डेक्कन न्यूज़ में आप तमाम का खैर मकदम में बढ़ते हैं। खबर की जानिब ग्रेटर हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाक़ात में आज फिर एक मरतबा देखी गई बारिश। तफसीलात के मुताबिक हैदराबाद, लकड़ी का पुल, नामपल्ली, कोठी हैबिट, सुल्तान बाजार, मलकपेट, दिलसुख नगर, बेगमपेट, सिकंदराबाद इलाक़ात में हैदराबाद का कोई ऐसा इलाका छूटा हुआ नजर नहीं आया जहां पर तेज बारिश नहीं थी। आज मानसून इमरजेंसी टीम फील्ड पर मौजूद थी और डीआरएफ टीम्स ने फौरी तौर पर रिफाई और इमदादी काम अंजाम देना शुरू कर दिया। इस सिलसिले में बल्दिया की जानिब से आवाम से भी इस बात की अपील की गई कि वह गैर ज़रूरी के अपने मकानात के बाहर ना निकलें, क्योंकि मज़ीद बारिश की पेश क़यासी की गई है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी कर लें। आलमी, मुल्की, रियासती, मुकामी खबरों के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल तेलंगाना डेक्कन न्यूज़।